तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं ये लेनापुर का व्यू है शाम का। बहुत खूबसूरत गांव है लेनापुर, जो अजंता केव्स के नज़दीक आता है। आपको बताया हो मैंने। देख सकते हैं शाम का मंजर। आपको ज़रूर विज़िट करना चाहिए अजंता केव्स आते वक्त लेनापुर। ठीक है, तो आज का हमारा ब्लॉग हम ख़त्म करते हैं यही।